सो हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो यार आज हम इस ब्लॉग में प्रैंक करने वाले हैं अपने फ्रेंड्स के साथ में। तो यार ये वीडियो पुरानी है, अभी नई है, क्योंकि मैंने ये वीडियो अपने कॉमेडी प्रैंक चैनल के लिए बनाया था, जो कि अभी बंद हो चुका है। मैंने सोचा इसे भी डाल लेते हैं। चलते हैं वीडियो की तरफ, कोई बकबक ना करते हुए। वीडियो यार अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलते हैं आगे वीडियो में। शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं है। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। दो लड़के बैठे हैं, कैमरामैन आप यहीं पर रहिएगा। चलते हैं। तो गाइस क्या देख रहे भाई? क्या भैया, कहाँ से चले आ रहे हो? अरे यार वीडियो फोन लियो। अच्छा भाई एक चीज बताओ यार, हमें इंग्लैंड जाना है। पागल का सपना अपना खोए हो क्या यार? इंग्लैंड ही तो जाना है। और इंग्लैंड जाना है, फ्लाइट से जाओगे? ट्रेन से तुझे कौन? नहीं यार, ट्रेन से जाना है यार, पैसा नहीं ना उसमें। अरे पैसा नहीं है तो इंग्लैंड कहाँ जा रहे हो? अरे अपनी गर्लफ्रेंड है हमारे, वहीं चली गए हैं इंग्लैंड। अरे चली गई है तो अरे नहीं भैया, वो नहीं आ सकता। बता दो, कोई सुने हैं यहाँ पे कोई ट्रेन आती है, उसी से जाना है। बता दो यार, ऊपर वाली ट्रेन आवत जाबो। हाँ वही बता दो, कहाँ से है, कहाँ पे है? वहीं पकड़ जाओ जाके और अब्बे आई अब्बे। नहीं यार ऐसे कहाँ यार, चलो बताओ कैसे पकड़ना है। चलो नहीं, ये सब काम नहीं है यार। इंग्लैंड जाओ, ऐसे थोड़ा जाबो। अरे यार जाना है यार, इंग्लैंड ऐसे चला जाबो तो कैसे जाना, तुम्हें बता दो। हमें जाना है, बहुत जरूरी है, गर्लफ्रेंड से मिलने है। इंग्लैंड फ्लाइट से जा रहे हैं यार। इतना अच्छा खासा हम लोग वीडियो देख रहे हैं, सत्यानाश कर दियो। अरे यार बताओ, यही तो पूछ रहे हैं यार, ट्रेन बता दो यार। अरे तो कहाँ यार, कहाँ यार ट्रेन भैया, इंग्लैंड जाइए। अच्छा बता दो टिकटवा कहाँ मिले? हाँ इंग्लैंड वाला टिकटवा बताइए कहाँ मिला थे? ऊपर मिला था, जाबो लिए जाबो। चलो यार साथ में चलो, चलो चलो वहीं लेट जाओ वहीं। नहीं तो चलो तो साथ में लेटो भाई। चलो नहीं यार, हमें इंग्लैंड जाए थे, गर्लफ्रेंड से मिले थे। अरे भैया तुम चलो यार। अरे चलो यार, हमें मिलने का बहुत जरूरी है। अरे जाओ, चला जाओ। चलो तो हम अपनी अरे यार बहुत बढ़िया माल है, चलो यार। अबे बहुत बढ़िया माल है, आओ यार। अबे यार चलो, तुम्हें मिलाओगे यार। पटरिया समुद्र में से थोड़ी बनेगी पटरिया। क्लास करवाओ, जाओ जाए क्लास करवाओगे। हाँ अरे तो वहीं इंग्लैंड में करवा ले। चलो यार, अरे चलो देखो बहुत बढ़िया माल है, तुम्हें सबका चलो मिलवाई थे। आओ चलो अपनी गर्लफ्रेंड से। आप पागलपंती कर रहे हो यार, बता दो तो लगे हुए हो। इंग्लैंड अरे भैया अरे तो बताओ कैसे लेटेगा? जल्दी आओ यार, कह रहे हैं चलो अपने मलवा से मिलवाओ। चलो यार, चलो यार, इनको बाहर के चक्कर में इनको भेजो यार, पुलिस बुलाओ यार। ट्रेन से कैसे इंग्लैंड जाओ भैया? अरे बहुत दिन लग जाएंगे ट्रेन। तो कैसे जाए यार? तो एक काम करो, ये ट्रेन पकड़ लो, इसे चला जाओ। कहाँ जाते? इंग्लैंड जाओ। यहाँ से ट्रेन पकड़ो, यहाँ से ट्रेन पकड़ो लखनऊ, फिर फ्लाइट पकड़ो। अरे यार कोई तो तरीका बताओ यार। बता तो रहे यार, वहीं जाके पहुंच जाओ। अरे तो बताओ तो यार, तुम इतनी देर से लेटे कह रहे हो, लेट के दिखाओ यार कैसे। आओ बताइए। लेटो। हाँ नहीं तू लेटो पहले तू लेटो। नहीं भैया तू लेटो पहले तू लेटो। हमें नहीं पहले तू लेटो चल के।
खींच ले इनको।